सरस्वत्या लक्ष्म्या विधि हरि सपत्न्यो विहरते रते पाति व्रत्यम शिथिलयति रम्येण वपुषा चिरम जीवन्नेशः क्षपित पशुपाश व्यतिकरः परब्रह्माभिख्यम् रसयति रसम् त्वद्भजे तवा गिरा रमापति हो करता विधि विष्णु सपत्न समान विहार सुंदर तनु से करता है रति पातिव्रत्य शिथिल विकार चिरजीवी हो पशु पाशों से होता रहित सदा तव भक्त पर ब्रह्म नामक रस आस्वादन में रहता त्यों अनुरक्त। हे माँ, तेरा भजन करने वाला मनुष्य सरस्वती और लक्ष्मी दोनों से युक्त होकर ब्रह्मा और हरि के सापत्नदाह का पात्र बनकर विहार करता है और सुंदर रम्य शरीर से रति यानी कामदेव की स्त्री उसके भी पति धर्म पातिव्रत धर्म को शिथिल करता है, अर्थात वह विद्वान धनाढ्य और सुंदर रूप लावण्य युक्त शरीर वाला हो जाता है और पशुपाश के दुखों को नष्ट करके चिरकाल तक परमानंद के रस का रसास्वाद लेता हुआ जीवित रहता है। बंधन में पड़ा हुआ जीव पशु कहलाता है और राग रूपी पाश जो है वो संसार रूपी खूंटे से बांधने की रस्सी है। तो कहीं कहीं आठ पाशों का भी जिक्र आता है जो है घृणा लज्जा भय निंदा शोक जाति कुल और शील। परंतु भावनोपनिषद में मोह अथवा राग को ही पाश कहा जाता है और यही मोह यही राग जीव को संसार से बांध लेता है। ओ मदर, योर डेविटी बिकम्स एनिमी टू ब्रह्मा एंड विष्णु एज ही टेक्स अवे देयर कंसॉर्ट्स सरस्वती एंड लक्ष्मी बाय मीन्स ऑफ हिज हैंडसम बॉडी। He also takes away Rati, the divine damsel, by attaining immortality. He has freed his soul from the bondage of ignorance and perpetually enjoys the essence of supreme bliss. This verse only has a subtle interpretation. The man that is referred here is the one who has excelled in Samyachar worship. When he has already merged his individual consciousness with supreme consciousness, Shiva, he needs nothing in this material world. By worshipping her, he has attained everything. Supreme spiritual knowledge, enough material wealth and physical fitness. So by referring to Saraswati and Lakshmi, Shankaracharya conveys that such a devotee has attained everything that is possible in his living. This sincere devotee has evolved to this stage by his sheer spiritual practices and deep love for her. He fully understands that he can be liberated from the pains of transmigration only by the Divine Mother, who is always compassionate. How does liberation happen? So Kaivalya is the final stage of life of a living being. Nobody is there with that being during that time. He's all alone, without any help around. This is the final stage of one's evolution.
The soul is about to leave the present body and getting ready to merge with the Brahman. And this final stage can be reached in two ways. One is the mundane stage associated with desires and attachments, where soul gets ready for rebirth. The other stage is the stage of samadhi, where the soul gets ready for its union with the Brahman, not to be born again. This is Kaivalya. And Parashakti is the giver of this stage. There are four types of consciousness. Salokya, Sarupya, Samipya, Sayujya. And beyond this is Kaivalya. In a nutshell, this verse conveys that at the highest level of devotion, the difference between her and the yogi is annihilated and they both become one in the state of Kaivalya. And just before entering into the state of Kaivalya, devotion for her transforms into love for her. And when the love for her is intensified, the yogi loses all worldly interests and perpetually stays with her, waiting for her approval to get liberated. Aye. अब नौ बार इस श्लोक की पुनरावृत्ति करते हैं और आज का जप संपन्न करते हैं। सरस्वत्या लक्ष्म्या विधि हरि सपत्न्यो विहरते रते पाति व्रत्यम शिथिलयति रम्येण वपुषा चिरं जीवन्नेशः क्षपित पशुपाश व्यतिकरः परब्रह्माभिख्यं रसयति रसं त्वद्भजेतवा सरस्वत्या लक्ष्म्या विधि हरि सपत्न्यो विहरते रतेह पातिव्रत्यं शिथिलपति रम्येण वपुषा चिरं जीवन्नेशः क्षपित पशुपाश व्यतिकरः परब्रह्माभिख्यं रसयति रसं त्वद्भजेतवा सरस्वत्या लक्ष्म्या विधि हरि सपत्न्यो विहरते रतेह पातिव्रत्यं शिथिलयति रम्येण वपुषा चिरं जीवन्नेशः क्षपित पशुपाश व्यतिकरः परब्रह्माभिख्यं रसयति रसं त्वद्भजेतवा सरस्वत्या लक्ष्म्या विधि हरि सपत्न्यो विहरते रतेह पातिव्रत्यं शिथिलपति रम्येण वपुषा चिरं जीवन्नेशः क्षपित पशुपाश व्यतिकरः परब्रह्माभिख्यं रसयति रसं त्वद्भजेतवा सरस्वत्या लक्ष्म्या विधि हरि
सपत्न्यो विहरते रतेह पाति व्रत्यम शिथिलयते रम्येण वपुषा चिरं जीवनेशः क्षपित पशुपाश व्यतिकरः परब्रह्मा भिक्षं रसयति रसं त्वद्भजितवा सरस्वत्या लक्ष्म्या विधिहरि सपत्न्यो विहरते रतेह पातिव्रत्यम शिथिलपति रम्येण वपुषा चिरं जीवन्नेशः क्षपित पशुपाश व्यतिकरः परब्रह्मा भिक्षं रसयति रसं त्वद्भजितवा सरस्वत्या लक्ष्म्या विधिहरि सपत्न्यो विहरते रतेह पातिव्रत्यं शिथिलयति रम्येण वपुषा चिरं जीवन्नेशः क्षपित पशुपाश व्यतिकरः परब्रह्मा भिक्षं रसयति रसं त्वद्भजितवा सरस्वत्या लक्ष्म्या विधिहरि सपत्न्यो विहरते रतेह पातिव्रत्यं शिथिलयति रम्येण वपुषा चिरं जीवन्नेशः क्षपित पशुपाश व्यतिकरः परब्रह्मा भिक्षं रसयति रसं त्वद्भजितवा सरस्वत्या लक्ष्म्या विधिहरि सपत्न्यो विहरते रतेह पातिव्रत्यं शिथिलयति रम्येण वपुषा चिरं जीवन्नेशः क्षपित पशुपाश व्यतिकरः परब्रह्मा भिक्षं रसयति रसं त्वद्भजितवा ॐ उमा महेश्वराय नमः ॐ गौरये